तो वैसे हमारी एक छोटी सी गलती की वजह से हुआ है आज एक बहुत भारी नुकसान। तो वैसे चलिए अब आपको बता दें कि क्या नुकसान है। तो वैसे जैसे कि आपने पिछली वीडियो में देखा कि हमने हमारी गाड़ी का फ्रंट कंप्लीट कर दिया था। तो वैसे आज हम इसमें लगा रहे थे स्टीयरिंग। तो हमने सबसे पहले इसका स्टीयरिंग हब लगाया, उसके बाद हमने इसमें स्टीयरिंग भी फिट कर ली गाइस। उसके बाद जो है हमने इसकी जब बॉडी बनाई थी तो वैसे हमारी बॉडी भी अच्छी तरह से बन गई गाइस। आप आपके भाई को बिल्कुल सपोर्ट नहीं करोगे गाइस, प्लीज़ आप सपोर्ट कीजिए गाइस, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। आपका भाई आपके लिए काफ़ी ज़्यादा मेहनत करता है गाइस। ये देखिए हमने फाइनली जो है हमारी गाड़ी को पूरी कंप्लीट कर दी थी। जल्दी से कमेंट में बताओ हम इसे कौन से कलर का पेंट करें भाई, सभी को कमेंट करना ही है भाई।